हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। ये है हमारी बुलबुल R15 वर्जन 3। फ़िलहाल थोड़ी गंदी है, लेकिन कोई नहीं, जैसे ही लॉकडाउन ओपन होता है हम इसे फिर से चमका देंगे पूरी नई। तो गाइस, बाकी चीज़ों को साइड में रखते हुए सीधा टॉपिक पर आते हैं कि मुझे मेरी गाड़ी में क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी और मैंने उस प्रॉब्लम का कैसे सॉल्यूशन निकाला। सो गाइस, मुझे मेरी गाड़ी में जो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी थी वो थी मेरे चेन से रिलेटेड। करीबन इस 4 मंथ के लॉकडाउन से पहले के 4 महीनों में मेरी चेन से एक नॉकिंग की आवाज़ आ रही थी, जो कि बहुत इरिटेटिंग थी और वो साउंड इस एरिया से आ रही थी और वो ऐसा लगता था कि इंजन से साउंड आ रहा है, कुछ कटने का, कट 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 इस तरह से आवाज़ आ रही थी, लेकिन वो साउंड चेन की थी। तो मैंने अभी भी जब लॉकडाउन ख़त्म हुआ तब मैंने खुद मैकेनिक के पास जाके इसका सॉल्यूशन निकाला और वो चीज़ें फिर सॉल्व हुई। तो मैं आपको बताता हूँ गाइस, अगर आपकी गाड़ियों में, आपकी R15 V3 में अगर कुछ ऐसी प्रॉब्लम है कि आपको चेन से रिलेटेड कुछ साउंड प्रॉब्लम है जो कि ठीक नहीं हो रही है, ल्यूबिंग करने के बाद भी, चेन सेट करने के बाद भी वो चीज़ ठीक नहीं हो रही है, तो मैं आपको बताता हूँ गाइस उस चीज़ आपको कैसे ठीक करनी है। मैंने क्या किया, मैंने अपनी गाड़ी का पहले मैंने साउंड नोटिस किया किस एरिया से साउंड आ रही है। तो मैंने पहले 2-3 बार तो लूबिंग कराया। शुरुआत के 4 महीनों में मैं लूबिंग करवाता था हर 2 हफ्ते में। मुझे लगता था कि लूब से ठीक हो जाएगा, लेकिन वो 8-10 किलोमीटर ठीक चलती थी, लेकिन फिर से वही साउंड आना स्टार्ट हो जाता था, कट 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 कट, बहुत गंदी साउंड आती थी। मुझे लगा कि मेरा चेन ढीला है इसलिए ऐसा हो रहा है, तो उसे भी मैंने टाइट करवाया, लेकिन फिर भी वो साउंड नहीं गया। तो मैं फाइनली मैकेनिक के पास गया अभी कि भाई इसका कुछ हल निकालो। तो गाइस, हमने फिर ध्यान दिया कि साउंड यहाँ से आ रही थी इस एरिया से, तो हमने इसे ओपन करना है। हमने इसे ओपन किया। ओपन करने के बाद हमने जो यहाँ का जो स्पॉकेट था, स्पॉकेट को बाहर निकाला और देखा कि जो हमारे जिस चीज़ में स्पॉकेट फंसता है वहाँ एक रॉड निकले रहती है। अब उसे क्या बोलते हैं वो तो मुझे पता नहीं गाइस, है ना। जिस चीज़ में स्पॉकेट फंसा रहता है, इस तरह के रॉड में जिसके ऊपर स्पॉकेट लगे रहता है, उस रॉड में ही यहाँ पे थोड़ी सी रस्टिंग हो रखी थी, क्योंकि वहाँ तक लूब अच्छे से जाता नहीं है। क्या पता लुब्रिकेट नहीं हो पाया होगा, पानी चले गया होगा करके वहाँ पे रस्टिंग हो रखी थी। और इसके चलते वो स्पॉकेट ही जब घूमता था ना, तो वही वहाँ से कट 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 की आवाज़ रिलीज़ करता था यहाँ से। तो हमने फिर क्या किया, इसे यहाँ से इस पॉकेट को निकाला और जो रॉड थी उस रॉड को हमने क्लीन किया, नॉर्मली क्लीन किया। अब आप बोलेंगे कि रस्टिंग को कैसे क्लीन किया, तो हमने एक थोड़ा सा मिट्टी तेल लिया, मिट्टी और ब्रश और मिट्टी तेल के यूज़ से उसे निकाला। वो निकल के ज़्यादा कोई हार्ड रस्टिंग थी नहीं, नॉर्मल थी, हमने उसे निकाल दिया। ठीक है, ओके। फिर हमने उसके बाद उस रॉड पे अच्छे से ग्रीसिंग की, एकदम अच्छे तरीके से ग्रीसिंग करने के बाद जो हमारी जो स्पॉकेट था, स्पॉकेट को क्लीन किया और स्पॉकेट के अंदर ग्रीसिंग की। उसके बाद हमने उस स्पॉकेट को, जब वो पहले ऐसे फिक्स था ना और हमने उसे निकाला था, तो हमने उसमें ग्रीसिंग करने के बाद, पूरा क्लीन करने के बाद हमने उसे उल्टा उस पर फिक्स किया। मतलब हमने पहले ऐसे निकाला, यहाँ पे ग्रीसिंग की, फिर उसे पलट कर हमने ऐसे फिक्स किया उल्टा। अब उसके पीछे का रीज़न तो मुझे नहीं पता गाइस कि ऐसा क्यों किया, लेकिन उस मैकेनिक ने बोला कि ऐसा किया जाता है तब वो चीज़ ख़त्म होती है, तो हमने किया। और क्योंकि हमने पहले हमें नॉर्मली फिक्स करके देखा था तो साउंड नहीं गया था, तो हमने फिर उसे उल्टे ढंग से फिक्स कर, मतलब उसने कहा कि इसे फिर से उल्टा फिक्स करो, तो हमने उसे जब उल्टा फिक्स किया, उसके बाद हमने अपने गाड़ी के चेन में ऑयलिंग की, ल्यूब नहीं किया, ऑयलिंग की, क्योंकि बरसात शुरू हो चुकी थी और मैंने पिछले बरसात में अपनी गाड़ी में ल्यूब ट्राई किए थे, लेकिन हर एक हफ्ते मुझे ल्यूबिंग करना पड़ता था, क्योंकि बार बार ल्यूबिंग निकल जाता था पानी गिरते में और मुझे बहुत गाड़ी ड्राइव करना पड़ता है, तो मैं बरसात में मोस्टली फंस जाता था, तो उसके चलते ल्यूब निकल जाता था। तो मैंने ऑयलिंग की इस बरसात में मैंने ऑयलिंग करने का डिसीजन लिया। और उसके बाद जब मैंने गाड़ी ड्राइव की तो
उस चीज़ को सॉल्यूशन हुए करीबन 2 हफ्ते हो चुके हैं। हाँ 2 हफ्ते हो चुके हैं और अभी मुझे कोई साउंड रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। भाई मैं शोरूम में गया था तो शोरूम वाले ने मेरे मुंह पे बोल दिया था, भाई आपका स्पॉकेट चेंज करना पड़ेगा, आपका 2500 का खर्चा है। लेकिन हमारे गांव के मैकेनिक ने ही 70 रुपये में उस चीज़ को बना दिया, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो अगर आपके साथ ऐसा प्रॉब्लम है तो आप भी ज़रूर ट्राई करें। आपकी गाड़ी की भी वो प्रॉब्लम, अगर वहाँ से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होगी तो ज़रूर ठीक हो जाएगी, क्योंकि उसका वही रीज़न है। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड मीट यू इन द नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू सो मच।